पास रियलमी नार्ज़ो 8080 प्रो या और कोई फ़ोन है तो यहाँ पे आप नोटिफ़िकेशन रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सेटिंग के ऑप्शन पे जाना है। स्क्रॉल करेंगे, आपको यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिखता है, इस पे क्लिक कर लेंगे। स्क्रॉल करेंगे, आपको यहाँ पे पहले नोटिफ़िकेशन का वॉल्यूम यहाँ से आप जितना भी रखना चाहते हैं सेट कर लेंगे। उसके बाद आपको नोटिफ़िकेशन का ऑप्शन दिखता है, यहाँ से आप टोन को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे अभी आपको क्लासी में चाहिए जिंगल्स, तो आपको कुछ इस टाइप से रिंगटोन शो होगा। सिंपल में चाहिए तो सिंपल में आएगा, रिपल में एंड ओवरटोन का भी ऑप्शन दिख जाता है। यहाँ से बहुत सारे ऑप्शन आपको दिख जाते हैं, आप अपनी मर्ज़ी से भी सेलेक्ट कर सकते हैं। नेचर में चाहिए तो नेचर पे भी आप कर सकते हैं, यहाँ पे नेचर के भी बहुत सारे ऑप्शंस दिख जाते हैं, यहाँ से आप देख सकते हैं। उसके बाद डायनेमिक टोन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जैसे अगर आपको कीबोर्ड का यहाँ पे साउंड चाहिए, पेंसिल, कटिंग पेपर, थ्रो डाइज, ग्लास हार्प एंड इलेक्ट्रॉनिक, तो आपको कुछ इस तरीके से डायनेमिक टोन्स भी शो हो जाते हैं। ऑन दिस डिवाइस पे आप क्लिक करेंगे, आपने कुछ भी सॉन्ग या म्यूजिक डाउनलोड किया होगा, यहाँ से आप सेलेक्ट करके डायरेक्टली टोन सेट कर लेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।